ये है दुनिया के सबसे अजीबोगरीब पंछियों की आवाज़। सबसे पहले है कीवी, जिसकी आवाज़ पंछी की कम डायनासोर्स की ज़्यादा लगती है। नेक्स्ट है वाइट बेलबर्ड्स, जिसकी आवाज़ किसी वार्निंग सायरन से कम नहीं लगती। नेक्स्ट है शोबिल, जिसकी आवाज़ बिल्कुल एक मशीन गन की तरह लगती है। नेक्स्ट है लोन, जिसकी आवाज़ किसी हॉरर मूवी की याद दिला देती है।